और जब आइडेंटिफाई होता फिर उसके लिए आप तदब्बुर करें कि शैतान यहाँ यहाँ से वार कर रहा है तो देखिए देखिये अयुबिल्स दुआ कन्फेशन करते हैं सूरह अंबिया थ्री में व नादा रब्बा वह ऐब ना रबा दुर्रंताम्रमिन और जब अयुब ने अपने रब को नदा दी कि मुझे शैतान ने जर पहुँचा कर छू लिया और तू रहम करने वालों में से ज्यादा रहम करने वाला यानी यह कन्फेशन है कि अयुब यह कह रहे हैं कि मुझको छू लिया शैतान ने यह समझना कि छू लिया उसने और हम पीछे हाथ पड़ते हैं उसने अजाब और पनिशमेंट भी दी यानी हिस्सा भी दिया पनिशमेंट तो वो ये एड्रेस का एड्री कर रहे हैं ना तभी तो अल्लाह ने फिर हमको बताया कि क्या करना है कि तुम यू जराब लगाओ यू मारो उसको हवा को है और झूठी वो वो मतलब तो ये उसके क्योर भी बता दिया लेकिन ये एडमिट करना जरूरी इसी तरह देखिए नेक्स्ट आखिरी आयत में आदम अलैहि सलाम भी उसका जोड़ा दोनों दुआ मांगते हैं वो भी कहते हैं सूरह सूरहराफ सेवन के अंदर ट्वेंटी थ्री कौला रबनालना अनफसना विलम तखफिल्ना व तरहना ल नकून उन दोनों ने कहा ए आदम यानी आदम उसके जोड़े ने दोनों ने कहा ए हमारे रब हमने अपने नफसों पर म किया और अगर तू हमारी मकफरत नहीं करेगा और तू हम पर रहन नहीं करेगा तो हम ज़रूर नुकसान उठाने वालों में सो जाएंगे तो अब यह समझ लें आप कि यह फैक्ट है कि आदम असलाम या उनका जोड़ा या हम और हमारा जोड़ा हमसे गलतियां हो रही हैं शैतान हमारे साथ लगा हुआ है जब भी शैतान पर लेक्चर दिया गया और कैसे कैसे लग रहा है हम आइडेंटिफाई करें और जब आइडेंटिफाई कर लें तो ये मत समझे वंस अपॉन ए टाइम ये आयत याद तो हो जाती है लेकिन आप समझे कंटिन्यूस है वो आपकी पूरी पूरी जिंदगी का मकसद वो आपके साथ है और कहां कहां से कैसे कैसे से आगे से दाएं से बाएं से पीछे सब पड़ चुके हम हर तरीके से आ रहे हैं वो धोखा भी दे रहा है डिल्यूट भी कर रहा है तरगीब भी कर रहा है इश्तियाल में भी ला रहा है कितनी जगहों से अटैक तो कर रहा है वो तो पूरा जो हमने लेक्चर का जो वो किया है रसूलों के नबियों के बारे में ऐसी बातें मनवा रहा है अलकाय तमन्नाओं में कर रहा है तो ये सारी बातें जो हमने पढ़ी है इससे ये आइडेंटिफाई करना है कि कंटिन्यूस नॉन स्टॉप हमारा इसके साथ इंटरेक्शन है और अगर हमारी जिक्र रहमान से आखें बंद हैं तो हमारे पे मुसलत है हमें रोक रहे रास्ते हिदायतीफ्ता समझ रहे हैं शैतान हमेशा औरत मर्द हम सब के जज्बात जो है ना वहां से पकड़ता है इमोशन और फीलिंग्स को म्यूटिलेट कर रहा है बहरहाल अब यहां मैं लेक्चर खत्म कर रहा हूं जो सवाल सिलसिला कर लेते हैं। लेता शेख साहब हजरात आज के लेक्चर का मौजूद था अल कुरान शैतान <laughs> और इबलीस के बारे में क्या कहता है मैं मैं सवाल सवाल और जवाब का सिलसिला शुरू करता हूँ लेकिन उसका उसके जो तरीक़ाकार की वजाहत है वो करता चलूँ सबसे पहले खावतीन को चांस दिया जाएगा सवाल करने के लिए और उसके बाद मर्द हजरात और लास्ट में हम पेलटॉक्सिक क्वेश्चन लेंगे लेकिन जिस बात का ख़ास ख्याल रखना है आप लोगों ने वो ये है कि आपके आपका जो सवाल है वो आज के मौजू के मुताबिक होना चाहिए इससे हट के अगर आप कुछ पूछना चाहें तो आप बाद में टाइम लेके शेख साहब से तशरीफ ला सकते हैं और वजाहत कर सकते हैं तो मैं इनवाइट करूंगा खातिन में से अगर किसी के पास कोई सवाल है तो वो प्लीज तशरीफ रसूलों की मर्दाना वजाहत को जरा तफसील से समझाएं। वो ये है कि इन्होंने पूछा रसूलों की मर्दाना वजात तो बहुत सारी आयतें है लेकिन एक आयत मैं पढ़ देता हूँ यहाँ पर रब बना व बद फ़ी हिम रसूल अमिन हम यतलू अलिम आयाती का व्यम्लिताबालम वक्कीम इन् कंतल आज़ीज़ल ए रब मबूस कर दे इनमें रसूल जो लोगों पर तेरी आयत तिलावत करेगा देगा किताब का और औरमत से इल देगा पार और तस्किया करेगा बेशक अच्छा अब ये चार चीज़ें जो हैं कि आयात का तिलावत करना किताब का इल देना हकमत से पढ़ना और लोगों पर तस्किया कर देना ये रसूलों की मैस्कुलन मैनर है हम और आप दोनों आप भी मैं भी मर्द भी औरतें सब आयत याद कर सकते हैं और उस आयत की सेंस जो है उसके अंदर जो एसेंस है उसकी जो रूह है उसको डिफरेंट सिचुएशंस के लिए आप उसकी तिलावत करें और आपको उसका इल्म भी है कि ये अल्लाह ताला यहाँ पर इस आयत के मुताबिक ये कह रहा है और मैं इसलिए ये आयत तिलावत कर रही हूँ यह रसूल का कौल है अल्लाह का कलाम है तो वो जो ईवुल बात है जो शैतानी बात है उससे वो दूर हो जाएगी तो इस मैस्कुलिन मैनर से अल्लाह कह रहा है रेस करो यानी इसमें खूब तेज करो तेजी करो इस चीज को बढ़ा लो बार बार आयत पढ़ो बार बार उसकी रूह को पढ़ो बार बार नमाज पढ़ो बार बार करो ताकि वो आपकी जो बुराई बुराईवल है वो उससे दूर हटनी शुरू हो जाए जिस तरह के शैतान रिलैक्स नहीं कर रहा बुराई के अंदर बार बार आपको बुराई करवाया जा रहा है कर रहा है रोज आना है वही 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 इस तरह इसके ऑपोजिट है कि आप आयात के साथ उसको बार बार इतना करें कि वो आखिरकार आपसे वो दूर हो जाए ये रेस्टोरेंट मैनर मैनर है थैंक यू अल्लाह मेरा नामैसर रहमान शेख साहब मेरा क्वेश्चन था कि ये जो इबलीस है ये जिन में से है या मलाइका में से अच्छा ये ये असल इस में इसलिए ज़्यादा बहुत अच्छा सवाल है ये आमतौर पर माशरे में ये कॉन्सेप्ट है कि जिन जो है वो सॉरी ये इब्लीस जो है ये जिन है या मलाइका या जिन तौर पर क्यों समझा जाता है वो मैं आपको बता दूँ कि मैं आपको रेफ्रेंस दे रहा हूँ कुरान की आप लोग नोट कर लें और फिर इसको फिर आप अपने पास जाके वो कर लिएगा वेरीफाई। एक है बकरा दो उसकी चौतीस आयत अच्छा देखिए इसमें लिखा है अरबी में पढ़ता हूं आप गौर करें सुने पढ़ रहा हूं बकरा दो उसकी चौतीस आयत थर्टी फोर टू की थर्टी फोर वैद्दा फसू इला और मैं अगर 18 की 50 पढ़ूं तो वो भी है वही मलायका तजू लदमा फ़सद इब्लिस यानी टू की थर्टी फोर अल्बकर टू की थर्टी फोर में और एटीन की फिफ्टी में एग्जैक्टली exactly सेम लिखा है यहां तक बात बिल्कुल सेम है अरबी में कोई फ़र्क नहीं है अब जो थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे हम टू की थर्टी फोर में और एटीन की फिफ्टी में जो पढ़ेंगे उसमें क्योंकि ये जब मैं टू की थर्टी फोर पढ़ूंगा आपको तो आप देखिए क्या लिखा हुआ है और उससे मिलती जुलती एक बात मान लिखी है वहाँ फ़र्क हो जाएगा देखिए आगे लिखा अबा वस्तक बरा टू की थर्टी फोर में अबा वस्तक बरा उसने नाफरमानी की और बढ़ाई चाही अबा वस्तक बरा यानी जब फरिश्तों को कहा सिजदा करने को वाह मलाई करते जूल यादव कहा सिजदा करने को सिजदा कहा फरिश्तों को तो सबने सिजदा किया सिवाय इब्लिस ने अब इब्लिस के बारे में अल्लाह कह रहा है उसने बढ़ाई चाही और नाफरमानी करी तो जब नाफरमानी करेगा तो वो क्या हो जाएगा काफिर तो आगे लिखा है वह कैना मिनल काफिरीन वो काफिरों में से हो गया इसका ये तो मतलब काफिर था काफिर था ये, का, ये तो नहीं होगा ना वह अरबी में वह काना मिनल का फ्रॉम से और काफिरीन का मतलब होता है रिजेक्टर्स में से हो गया कब हुआ जब उसने इनकार किया अब देखिए यहां पर अरबी में क्या लिखा है फिफ्टी में कना मिनल जिन्नी काना मिनल जिन्नी फफसका अने नब फफसका अन अमले रब्बी उसने अपने रब के अमर का फिस किया और वो काना मिनल जिन्नी क्या हो गया वो जिनों में से हो गया जैसे काफिरों में से हो गया और जिनों में से हो गया ये है यहां लोग तर्जुमा कर देते जिन था वो you understand ये वही आयत है एक ही आयत है पूरा कुरान मजी उसको कहते हैं यहां देखिए जिन जहां लिखा हुआ है जिन्होंने एक्चुअली लिखा है, है ट्रांसलेटर लिखते हैं जिन था अरबी में काना मिनल काफरीन है ना देखिए काफिर का मतलब होते हैं अरबी में जब वो फार्मर होता है ना फार्मर उसको भी काफिर कहते हैं वो बीज को बोता है मट्टी डालता है बीज डाल के मट्टी डालता है उसको भी काफिर कावरअप करना किसी बात को कवर करना और जिन के मतलब होता है जिन जो है उसको रूट लेटर में मायने होते हैं शील्ड करना शील्ड ढाल बनाना ढाल अपनी पर्सनालिटी को शील्ड करे तो वो जिन कहलाता जान जुन्ना तो जो वो जिनों में सो गया उसने अपने आप को शील्ड कर लिया अपने आप का कवर अप कर लिया काफिर कर लिया लेकिन ओरिजिनली किसको ऑर्डर कहा था मलाइका को फरिश्तों को कहा था सीजदा करो तो फरिश्तों को सीजदा करने को कहा तो उसने अल्लाह के सामने नाफरमानी करी तकबर किया और क्या हो गया काफिरों में सो गया जैसे इंसान है कुफुर करता है तो कोई शराइय बन जाती उसकी। है उसकी इंसान इंसान रहता है तो इसी तरह मैं ये कह रहा हूं कि दूसरी चीज सुने और जो आर्ग्यूमेंट बनाते हैं वो, वो भी सुन ले उसने कहा कि मुझे आग से बनाया किसने कहा इबलीस ने इबलीस ने कहा कि मुझे आग से बनाया है ना वो आय खैरू खलकून हाँ तीन देखें सब याद ही या? माशाल्लाह जी हाँ जी नहीं मगर आप देखें माशाल्लाह याद किया हुआ सर वेरी गुड तो आप शैतान कह रहा है कि उसको मट्टी से मुझे आग से बनाया तो लोग कहते हैं भाई जिनों को भी तो जिन्हों को आग से बनाया तो इस तरह वो जोड़ते हैं लेकिन यहां पर यहीं से तो मैंने पढ़ी एटीन की फिफ्टी उसके आगे लेके एटीन की फिफ्टी वन फिफ्टी वन अब ये तो आपको मैंने बता दी काना मिनल जिन्नी और काना मिनल काफिरन के वो हो गया काफिरों में से वो हो गया जिनों में से आगे लिखा हुआ है 18 की फिफ्टी पढ़ हूं मैं आफत तू वह दुरियत लकुम अलिया अदूल ने बदला क्या तो अल्लाह क्या तुम पकड़ते हो इबलीस को और उसकी जुरियत को इब्लीस की जुरियत आ गई इब्लीस उसकी जुरियत ऑफ स्प्रिंग्स तुम पकड़ते हो उसको और उसकी जुरियत को अलिया प्रोटेक्टर्स मंदूनी मेरे अलावा कुम वो तुम सबका दुश्मन है बीस साल दालीम बदला बड़ा ही मतलब तुमने एक्सचेंज किया जालिमों के लिए तो अब ये इस आयत को मैंने पढ़ा ये अट्ठारह की पचास पढ़ी मैंने एटीन की फिफ्टी ना उसके बिल्कुल इमिजियट बात कहता है मैं अशहद तुम खल खल कसम वला वाल खल का अनफु मुत खदल बदलना अदुदा मैं अल्लाह कह रहा है कि मैं तुमसे गवाही नहीं चाहता जो आसमानों की तखलीक की यानी मैं तुमसे नहीं कह रहा कि तुम क्या विटनेस कर सकते हो जब जमीन आसमान बनाए गए थे यानी जमीन आसमान जब कोई गवाह है आगे ये लिखा हुआ है वला खलका अनफुसीम और नहीं तुम्हारी खलकियत के तुम गवाओ सुना आपने ये बात कि अल्लाह ये कह रहा है कि ये मैंने 18 की 50 की बात 51 पढ़ी कि इस दुनिया में कोई भी गवाह नहीं है अपनी खलकत पर यह किस चीज से उसको क्रिएट किया गया वो उसका विटनेस नहीं है ना तुम विटनेस हो जमीन आसमान की तख़लीक के ना तुम अपनी खलकत के विटनेस गवाह हो तो इब्लीस ने कैसे कह दिया कि मैं आग का बनावाऊ ये सब गुरूर धोखे में आए हुए हैं देखा कैसे डिलूट हर बात डिलूटेड है ये तो दी उसका गुमान सच कर दिखाया उसने पहले तो ये समझे कि उसने कहा ना कि कहा कैसे भाई इसको मट्टी से बनाया मुझे आग से भाई आप कैसे कर सकते हैं आप, आप पानी के या मट्टी से बने हुए आप कौन सी मट्टी है जिससे आप बने हुए कैसे कह लिए आप कह रहे हैं हाँ कुरान में है ना कुरान में तो ये भी है ना कि जिनको कैसे बनाया वो भी तो है ना वो आपको जिनको देखते जिनको तो मैं आपको बताता हूं मगर ये समझिए कि जिन की तखलीक ये मैं आपको वो बताना चाहूं जिन्होंने इसको कहा जिन है वो पहली बात तो मैंने अरबिक ग्रामर से बताया जिन्हों में से हो गया वो काफिरों में से हो गया वो पहले से जिन नहीं था ना काफिर था सही है साहब जब वो हो गया ये मैंने समझा दिया और वो कहता कि मैं आग का बना हूं उसने खुद कहा अल्लाह ने कहा मैंने इसे आग से, से बनाया अल्लाह तो स्टेटमेंट ये अल्लाह का नहीं ये वो खुद कह रहा है तो ये स्टेटमेंट उसका है और अल्लाह का है तुम गवा नहीं हो अपनी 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 पर तखलीक के तुम गवा नहीं हो तो उसने ये कहा कि मुझे आग से बनाई उसका स्टेटमेंट है अब हम लोग जो जिनसे मिला रहे हैं जिनकी तखलीक देखें दो जगह कुरान मस्जिद में जिनकी तखलीक है उसके रेफरेंसेज पहले लिखे आप हाँ। लिखे सूरत फिफ्टी फाइव और रहमान उसकी पंद्रह आयत और एक है फिफ्टीन सूरत पंद्रह अलहिजर और रहमान फिफ्टी फाइव की फिफ्टीन थी अब लिखे अलहिजर फिफ्टीन उसकी ट्वेंटी सेवन जी हाँ सूरा 15 फिफ्टीन सूर्य उसकी ट्वेंटी सेवन अच्छा देखिए मैं आपको पढ़ रहा हूं अरबी में लिखा है वल जान मिन कबल मिन नारिस समूह और जिनों को हमने तखलीक किया पहले से नार कहते हैं आग समूम नारिस समूह यानी ऐसी आग जो समूह है अब समूह क्या है इन्होंने लिखा है इन सामने स्कोर्चिंग विंड कोई बहुत आग वो गर्म हवा उन्होंने लिखा फ्री फ्रॉम स्मोक नो यू आर विथ विच विच विद आई वी आर रीडिंग 5127 यू आर रीडिंग 55 आई एम रीडिंग 1527 ट्वेंटी प्लीज वो फ्री फ्रॉम स्मोक वाली दूसरी है नहीं वो दोनों आए थे चले देखिए मेरी बात सुने अब ये मैं मैंने इसका सुमूम जो है ना इस आपने अगर सुना हो नाम उर्दू में कहते हैं मोंगे मोंगा सुना है आपने नहीं, नहीं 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 मोंगे दूसरा मसाम सॉरी मसाम, पोरस, पोरस, मसाम जिसम पे मसाम होते हैं ना जब वो लेडीज वो कराती है, क्या करते हैं क्या स्टीम. स्टीम बाद उसे छोटे छोटे सुराख में से वो पोर्स तो मसाम जो लफ्जू का लफ्ज है मसाम समझते हैं आप वो अरबी का समूह भी वही लफ्ज है उसी रूट लेटर से मसाम बनाई है तो यानी पोर्स पो यानी अब यहां लिखा हुआ है यानी ऐसी आग नारिश समूह यानी पोर्स वाली आग यानी पोर्स समझ रहे हैं आप यानी पोर्स मसाम में मसाम में से आग निकले छोटे छोटे सुराखों में से आग निकले मसाम वाली आग तो सिस्ट क्रिएशन हो रही है जिनको क्रिएट किया अल्लाह ताला ने आग जो मसामों में से निकले यू अंडरस्टैंड मसाम कहां पर होते हैं किसके वो अभी दूसरी आग पढ़ेंगे लेकिन बताना ही चाह रहा हूं कि, कि वो आग आम आग नहीं है जिस जिस आग को वो रेफर कर रहा है इबलीस इबलीस कह रहा है मुझे आग से बनाया उसने ये नहीं कहा मुझे कौन सी आग से बनाया जिन्हों को अल्लाह ने जब कहा तो अल्लाह ने जिनको नहीं कहा मैंने आग से बनाया जिनों को अल्लाह कह रहा है हमने जिनों को ऐसी आग से बनाया जो कि मसामों से निकले समझ आए

रोनो मरजान कॉरस कॉरोल्स कॉरोल्स बोलते हैं इंग्लिश में मरजान नहीं जानते उर्दू में है मरजान उर्दू में मोंगे जैसे वो जोन सा आइलैंड भी है ना कौन सा कोरल आइलैंड कोरल ब्रीज क्या है कोरल ब्रीज क्या क्या कोरल? हाँ, रीफ रीफ कोरल रीफ, Coral रीफ. आ, और बाकायदा आइलैंड भी है तो ये जो कोरल सीपिया जो सीपियां मिलती है मोंगे वगैरह उनमें होते हैं पोर्स उन पोर्स में से जब आग निकलेगी उससे बनेगा जिन बताइए अब आप बताइए वो जिन को अल्लाह कह रहा हमने ऐसे बनाया कोरल कोरल से या मोंगे से जो मोंगे से क्या मोंगे से मोंगे की मोंगे से आग जो है मोंगे से आग निकले या पोरस जैसी आग तो इन दो जगह कुरान में पूरे कुरान में जिनों की तकलीफ का दो जगह है दोनों जगह मैंने पढ़ दिया इसमें यह नहीं लिखा हमने जिन्हों को आग से बनाया आग ये वाली जो कोरल में से निकले कोरल से बने जो प्रोड्यूस जो हो रही है उसकी जो छोटी छोटी सुराख है उसमें से आग निकले अब ये यह की तकलीफ है अल्लाह कह रहा है जैसे इंसान को कहता है अलग से बनाया कभी कहता है मैंने तीन से बनाया फिर कहता है मैंने तोराफ से बनाया फिर मिन सोलसान मसनूल मि से बनाया मुख्तलिफ है ना चीजें तो या से बनाया वो जिनों में से था तो वो तो नहीं कह रहा मैं जिनों में से वो कह रहा हूं मुझे आग से बनाया और उसको अल्लाह तुम अपनी तकलीफ के गवाह नहीं हो तो पहले धोखा दे रहा है और आपको भी धोखा दिलवा रहे हम लोग धोखे में आ रहे हैं हम कह रहे हैं जिनका वो भाई जिनसे थोड़ी करता है मैं कहूँ लेडीज एंड जेंटलमैन आइए खाना खाने साहब तो यहाँ एक बंदर बैठे कह ले मुझसे तो आपने कहा ही नहीं मैं क्यों खाऊं <laughs> बताइए ये ऐसी बात है कि साहब अल्लाह ताला मलाए से कैसे कह रहा है फरिश्तों से करो कह कहना वो जिन था वो बैठा तो साहब मैंने मैं। कहता है मुझसे कहा कब है स्टेटमेंट ही गलत है अल्लाह का इस हो जाएगा कि अल्लाह कह रहा है वहीदात मलाय का तुद्लाए का लिया प्लीज हमने फरिश्तों से कहा सजदा करो तो फरिश्ते में फरिश्ता नहीं करेगा ना खामा खाई जिन बैठे हुए वो सरदार थे क्योंकि फरिश्तों के फिर भी फरिश्ता नहीं था वो झूठे वहां से ला रहा हूं तुम तब भी वो फरिश्ता नहीं तो गए मुझसे कहा थोड़ी है मैं क्यों सिश्ता करूं कहा जा रहा फरिश्तों से बार बार रिपीट हुई एक नहीं कई दफा तो यह आज आप क्लियरिफाई होके जाइए कि वो फरिश्ता था और मायूसी में लिपट कर इब्लीस हुआ रैप्ड अप इन ग्रीफ हुआ अल्लाह से उसने वो किया और फिर शैतान बनाई तो वो फरिश्ता इट्स एन आउटसाइड थिंग ये ए, क्या तमाम किस्म के शायरों पे शयातीन गाजिल होते हैं जी हाँ ये जो अल्लाह की शान बयान करते हैं शायर हाँ बिल्कुल बिल्कुल कंफर्म इनका सवाल ये कोई कोई मुस्तना है देखिए मैं आपको एक आयत जो पढ़ना चाह रहा हूँ एक चीज़ ये इसलिए कि इन्होंने सवाल इसलिए किया मैं बताऊँ आपको सूरज शुरा ट्वेंटी सिक्स सूरत है और इ, ये ये इन्होंने देखिए यहाँ पर जब मैंने आयत पढ़ी थी उस, उसी आयत के नीचे एक लगा लिखा हुआ है मैं पूरी पढ़ देता हूँ सूरज शोरा 26 से 221 से लेके 227 जो शोरा की शोरा जो पॉइंट्स हैं उनकी 227 आयत है आए थे उसमें लोग ये समझ रहे हैं उन्होंने इसको ऐसा किया हुआ है कि जैसे कि ये इससे मुस्तना है यानी एक्सेप्शन है कुछ शायर सम पॉइंट्स आर एक्सेप्शन टू द रूल लेकिन मैं बताता हूं देखिए यहां पर हल उनबी कुम अला मन तनजर श्शयातीन भाई ये सुन लें आप लोग क्या बातें करने लगे हाँ तो पूछे सूरत शौरा पोइट पोईट ट्वेंटी सिक्स सूरत है टू ट्वेंटी वन तो मैंने पढ़ी थी लेक्चर में टू ट्वेंटी वन से लेकर टू ट्वेंटी सेवन जो असल आयत है वो है टू टू सेवन जिसकी बेस पे लोगों ने ये कहा हुआ है कि कुछ शायर जो हैं इस बात से एक्सेप्शन टू द रूल हैं मुस्तर यही है नहीं कुछ शायर इनकी तरह सही हैं तो मैं इसको शुरू से पढ़ के यहां तक समझाऊंगा आखिरी आयत जिससे ये पता चल जाएगा कि वो इससे मुस्सर नहीं है हल उनबी अला मन तनाजर श्शाती क्या मैं तुम्हें खबर दूं कि किस पे नाजिल होते हैं शयातीन असीम हर गुनागार झूठे बोतान लगाने पर शयातीन नाजिल होते हैं यजिब समा वो समात में अलका करते हैं उनकी अक्सरी झूठी है व शौरा और शायरों पर यह तब वो इतवा करते हैं अपने तंटेटर, की। अब इनके बारे में शायरों के बारे में लिखा है क्या तू नहीं देखता इन शायरों को वादियों में गुमराह मतलब वादियों में ऐसे भटकते फिरते हैं वह अन नुम या ये शायर जो कहते हैं उस पर फेल ही नहीं कर सकते ये किसकी बात हो रही है शायर जो है वादियों में भटकते फिरते हैं और जो मुंह से कहते हैं उसको कर भी नहीं सकते जो भी कह रहे हैं नहीं साहब ये कह रहे हैं आसमान से सितारे तोड़ लाऊं कर सकते ये कौन थे ये नहीं भाई कौन कह रहा बैठ जाए आप देखे ना ये यही तो बात हो रही है ना ये वही अकवाल जरी बोला आपने अकवाले जरी इस आयत के आगे कुछ वैल्यू नहीं है समझ लें ये बात समझें प्रिंसिपल प्रिंसिपल यहां अल्लाह ताला कह रहा है कि शायर जो है वो वादियों में गुमराह भटक रहे और इनके ऊपर नाज शायतीन और यहां अल्लाह कह रहा है कि ये जो कहते हैं उस पर अमल नहीं करते और आगे देखिए अब इदीना आमनू एक्सक्यूज मी सुना भाई आमनु सिवाय वो लोग ईमान लो लो लाए व आमिलहत वह का और अल्लाह का जिक्र कसरत से क्या अब ये जो लोग आलिम है वो कहते हैं यहां पर लिखा है मनु लोग कहते हैं कि यहां लिखा है सिवाय जो लोग ईमान लाए और सही नेकअमल किए वो कर सकते हैं शेर शोर शादी सुन रहे हैं मेरी बात होल्ड ऑन ये, ये इस आयत की बात करो इधी अमन उन्होंने वो शायरों को इंक्लूड कर लिया जो कि नेक शायर हैं देखिए आप इसकी आयत का असल रूह क्या है वो शायर जो कर रहे थे शायरी जिन पे शातिन नाजिल हो रहे थे अल्लाह कह रहा है ये वादियों में सरेगा जैसे भटकते फिर रहे हैं और ये जो कहते हैं उस पर अमल नहीं करते सिवाय इदीन आमन सिवाय वो लोग ईमान ले आए कि शाइीन नाजिल हो रहे हैं शायरों पर ईमान लाए सौलियात और सही अमल किया छोड़ी वह और अल्लाह का जिक्र कसरत से बढ़ा दिया यह पूरा पूरा एक्शन आमनिहात सही अमल किया सही करक्शन की वह जक्र कल्लाह का जिक्र कसरत से बढ़ा दिया तो शायरी छोड़ दी ये थोड़ी तो कि शायरी का नक्र कसी कसरत जिक्र किया क्योंकि उनके जहन में इतनी ज्यादा आयात जब मैं भी बता रहा था शतान रिलैक्स नहीं करता तो आप बार बार उसको रिपीट करें आयात को उस रूह को इतना रिपीट करें आयात को इतना रिपीट करें कि वो पीछे हट जाए तो वो जिक्र कर रहे क्योंकि तो सही अमल किया वह अल्लाह का, और से अल्ला का जिक्र बढ़ा दिया और आगे वन बादी मा ज़ुलमी और अपने आप को डिफेंड किया जो उनके ऊपर जुल्म हो चुका था कि शायरी कर रहे थे वसयादी और शायरी निकलना जाए और यासी में, यासीन में मैं आपको बताते चलू इसको शेर शायरी का और दो तीन आयते हैं थर्टी सिक्स सूरत है और कहते हैं यासीन सूरत जो है पता नहीं पैंसठ सूर्य यासीन थर्टी सिक्स उसकी सिक्सटी नाइन आयत देखिए वमा वामा शेरा हमने इसको शायरी नहीं सिखाई वमा एम बगीला और उसके शायन शान के खिलाफ है ये शेर व शायरी करे इन हुआ इल्ला वुरान मुबीन बेशक ये अगर है तो सिवाय नसीयत और क़ुरान वाजे कुरान मुबीन व्लाहु शेरा और हमने इसको इल्म दिया शायरी का वमा एम बगीला और उसके शान के खिलाफ है शान शान ही नहीं कि वो शायरी करे इन व मुबीन बेशक ये अगर है तो जिक्र है कुरान है मुबीन वाज कुरान तो ये सूरह यासीन पढ़ते ना लोग उनको ये पता नहीं कि सूरह 69 में रसूल के लिए शान शारन नहीं है कि वो शायरी करे और उसको शायरी का इल्म नहीं दिया इतना ज्यादा अल्लाह ताला ने सूरह शोरा जो पोएट्स है शायरों पर भी सूरत का नाम है एक। आप समझ रहे हैं और देखिए नाइन एक और राय मैं तीसरी उसमें थर्टी नाइन थर्टी नाइन की सिक्सटी सॉरी उसकी आयत या, ये देखिये इन नहू ए कुरान में का, 69 उसकी थर्टी 39, 40 तीन आयतें पढ़ रहा हूँ इन नहू रसूलिन रसूल करीम बेशक यकीनन ये रसूल करीम का काउल है कली लम्मा तुम कम ई मान लाते हो मा हुआ वो ये वाहनाते पढ़ रहा है क्या वो आप बताइए नाते पढ़ रहे हैं क्या ये हम कर रहे हैं जो हम दिन रात सलात पढ़ते हैं नमाजें पढ़ते हैं कुरान पर गौरव फिक्र करते हैं ये हमदे बारी ताला है ये जो आप बैठे सुन रहे हैं ये हमदे बारी ताला है आयात जो सुन रहे हैं ये हमदे बारी ताला है आप पढ़ रहे हैं कुछ और शेर व शायरी उसको कह रहे हैं अल्लाह की हम तारीफ कर रहे हैं अल्लाह की तारीफ नहीं ये शातिन नाजिल हो रहे हैं उनके ऊपर ये किसी बड़े आदमी का आप नाम लेके मुझे मत डरा अपने आप को डराएं कि कौलिया जरी नहीं है ये शैतान ने क्या किया रसूलों पैगम्बरों और बड़े बड़े लोगों की दुश्मनी की उनका नाम ले लेके ऐसी ऐसी बातें लिख रखी है ताकि आप कुछ ना कह सके अल्लाह ताला ने जब ये कह दिया कि शातीन पर श्यान शहरों शायरों पर श्वान नाजिल होते हैं और ये किसी शायर का कौल नहीं है और ये रसूल के शान नहीं है कि वो शायरी करे तो आप ये समझे किसी बुजुर्ग का नाम लेके आपने किसी जस्टिफाई हो जाए ताकि कव्वाली जस्टिफाई हो जाए ताकि जनाब नाते जस्टिफाई हो जाए ताकि वो अल्लाह का जो ये गाने और सब ढोल डपक के सब ना हो जाए ये समझ लीजिए ये बड़ा, बड़ा बड़ा ये मेरा कुछ नहीं ये सब प्लान है शैतान का सारी प्लानिंग शैतान ने की हुई है सारी ऐसे अल्फाज कह देता है कि आदमी मजबूर है सुनने के लिए कि भाई उन, उन्होंने कह रखा है बुजुर्ग थे उन्होंने शेर व शायरी करते थे तो अब हम कुछ कह नहीं सके और वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उनके साथ असावी थे उसके, उसके उसका हिस्सा बना दिया तो अब वो इजाज़त मिल गई तो यहाँ भी लिखा था कि किसी भी कौल के साथ रसूल कुरान मजीद अल्लाह का रसूल का कौल है इसके साथ शेर को ये कहानी मत सुनाओ आयत पढ़ दो आयत के मायने बता दो उसकी सेंस बता दो शेर व शायरी पढ़ रहे हैं कहानियां सुना रहे हैं तो वो रसूल कौल उसके साथ नहीं है ये चीज़ इसके लोग जो कोई आसमान और जमीन में